दोस्तों, आप अभी यहाँ पे सभी शिक्षा शास्त्री प्रथम वर्ष के छात्र हैं जो कल और परसों 2 दिन का अवकाश है। उसी के उपलक्ष्य पर यहाँ पे घूमने के लिए ब्यास नदी के तट पर आए हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि कैसे ये आनंदित हो रहे हैं, प्रफुल्लित हो रहे हैं। ये देखिए, सुजल है, मेरा बेटा ऋतिक है, यशपाल जी है, और ये आप देख सकते हैं कितना अच्छा ब्यास का यहाँ पे ब्यास नदी का दृश्य है आप सबके सामने साझा हो रहा है।